Good morning, students. Today we will start the poem Wandering Singers, which is written by Sarojini Naidu. Okay. So let me first introduce you about the poetess of this poem, Sarojini Naidu. Sarojini Naidu was known as the Nightingale of India. Nightingale means nightingale. Who is nightingale? Nightingale was a bird. Is a bird that is a very beautiful bird. So the Sarojini Naidu calls Nightingale of India. Her poems describes the beauty she saw in the people and things around her. वो अपनी पोएम्स में वो ब्यूटी ज़ाहिर करती थी, डिस्क्राइब करती थी, जो भी वो अपने चारों तरफ देखती थी, इंक्लूडिंग मार्केट्स, बाज़ार्स, फेस्टिवल्स, ट्रेडिशंस, माइथ्स एंड लेजेंड्स. And she was prominent figure in the Indian independence movement. She describes her poetry for India and for India's freedom. And she also has a musical quality. Means जो भी वो अपने poems लिखते थे उसमें एक rhythm होता था. बहुत ही ज़्यादा enjoyfully वो उस poem को लिखते थे और उस poem को read करने में भी काफ़ी इंटरेस्टिंग फील होता था. उसको रिसाइट करने में भी और सुनने में भी उसको काफ़ी इंजॉयबल फील होता था. दिस पोएम इज़ अबाउट वॉन्डरिंग सिंगर्स हु वंस यूज्ड टू गो इन स्मॉल ग्रुप्स फ्रॉम विलेज टू विलेज एंड टाउन टू टाउन इन इंडिया. ये पोएम आपकी वॉन्डरिंग सिंगर्स के बारे में है. वॉन्डरिंग सिंगर, वॉन्डरिंग मीन्स जो लोग इधर से उधर घूमते हैं, गाना गाते हुए घूमते रहते हैं, इधर से उधर जाते हैं. is from in small groups from village to village and town to town in India, playing their instrument and singing songs about the heroic deeds and battles as well as passionate love and great tragedy. They used to wander in a small village to village and town to town by playing their instrument and singing songs. Their song constituted a rich store of folk literature full of legends and myths about the past. So students, let's start the poem. First I will read these 3 paragraphs. Okay, then I'll move into explanation. Where the voice of the wind calls our wandering feet through echoing forest and echoing street, with lutes in our hands, ever singing we roam. All men are kindred, the world is our home. Our lays are of cities whose luster is shed, the laughter and beauty of woman long dead, the sword of old battles, the crown of old kings, and happy and simple and sorrowful things. What hope shall we gather, what dreams shall we sow? Where the wind calls, our wandering footsteps we go. No love bids us tarry, no joy bids us wait. The voice of the wind is the voice of our fate. So here in first paragraph, where the voice of the wind calls our wandering feet. जो wandering singers हैं, here they are telling us that where the voice of the wind calls. The voice of the wind means जहाँ हवा होती है, जहाँ हवा चलती है,
आवर वांडरिंग फीट, जो हम वांडरिंग फीट हैं हमारे, जो हमेशा इधर उधर घूमते रहते हैं। जो जहाँ भी उनको हवा दिखाई देती है, जहाँ की हवा उनको समझ में आती है, वो उधर की ओर ही चल पड़ते हैं। उनके वांडरिंग फीट्स जो है उधर ही निकल पड़ते हुए विद देयर इंस्ट्रूमेंट्स, गाना गाते हुए, सिंगिंग करते हुए वो इधर से उधर घूमते चले जाते हैं, जहाँ भी उनको हवा कॉल करती है, बुलाती है। थ्रू इकोइंग फॉरेस्ट एंड इकोइंग स्ट्रीट echoing forest and echoing streets, meaning here we keep singing whether we are passing through a forest or a street, and our songs echo through these places. मीन वो जहाँ से भी गुज़रते हैं, चाहे वो फॉरेस्ट हो, चाहे वो स्ट्रीट हो, वो कहीं से भी गुज़रते हैं, दे सिंग्स देयर सॉन्ग इन ऑल देयर प्लेसेस। वो हमेशा उधर गाते हुए चले जाते हैं। इनके हाथों में काफ़ी अच्छे इंस्ट्रूमेंट होते हैं। ये लोग हमेशा गाते रहते हैं। ओके, विद ल्यूट्स इन आवर हैंड्स एवर सिंगिंग वी रोम, ऑल मैन आर किंडर, द वर्ल्ड इज़ आवर होम। ल्यूट्स मीनिंग हियर अ ल्यूट इज़ अ काइंड ऑफ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट विद स्ट्रिंग्स। स्ट्रिंग मीन्स तार, जिसमें तार होते हैं ना, ऐसा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है वो। विद ल्यूट्स इन आवर हैंड्स, वो इनके हैंड्स में होता है। एवर सिंगिंग वी रोम, हमेशा वो उसके साथ उसको अपना गाना गाते हुए, कंटिन्यू करते हुए इधर घूमते रहते हैं, चलते चल जाते हैं। ऑल मैन आर काइंडर, द वर्ल्ड इज़ आवर होम, एंड दे से दैट ऑल मैन आर किंडर्ड मीन्स फैमिली और रिलेटिव। सभी मैन, इस दुनिया में जितने भी लोग हैं वो सभी उनकी फैमिली जैसे हैं, उन सबको अपनी फैमिली मानते हैं। एंड दे नॉट हैव देयर फिक्स्ड होम, उनका कोई अपना घर नहीं है जहाँ पर वो चले जाए, रात को जा कर के रुके आराम करें। ऐसा नहीं है कि वो अब दिन भर घूमते रहेंगे और रात में जा कर के वो आराम करेंगे, बल्कि दे डोंट हैव देयर ओन होम, दे डोंट हैव देयर फिक्स्ड होम। उनको चलते ही जाना है, घूमते ही रहना है इधर से उधर। द वर्ल्ड इज़ आवर होम, ये दुनिया ही हमारा घर है। इनका कोई फिक्स होम नहीं है, ये दुनिया ही उनका घर है। सो हियर स्टूडेंट्स, दिस वॉज द एक्सप्लेनेशन ऑफ फर्स्ट स्टैंजा, एंड सी, लुक and read the poem. It has a rhythm, means कितना beautifully poem लिखी गई है। Every line has a rhyming word in every line. देखिए आप, feet, street, roam, home, shed, dead, kings, things, so, go, wait, fate. Our lays are of cities whose lustre is shed, the laughter and beauty of woman long dead, the sword of the old battles, the crown of old kings, and happy and simple and sorrowful things. Lays. What is lays here? Old song, old usage song. In old cities whose lustre is shed, cities whose lustre is shed means cities which were once great and famous but not anymore. उनके सॉन्ग्स जो होते हैं वो किसके लिए होते हैं? लेज। उनके जो ओल्ड सॉन्ग्स हैं वो हमेशा उनके लिए हैं। सिटीज़ हुज लस्टर शेड, जो सिटीज़ काफ़ी फेमस थी पहले, ग्रेटेस्ट सिटीज़ थी, जिनकी लस्टर जिनकी अब जो पॉपुलैरिटी है वो कहीं खो गई है, जो अब इतने ग्रेट नहीं हैं। उनके जो सॉन्ग्स होते हैं, जो उनके ओल्ड सॉन्ग्स हैं, वो उन्हीं सिटीज़ के लिए हैं। द लाफ्टर एंड ब्यूटी ऑफ वुमन लॉन्ग डेड, जो लाफ्टर एंड ब्यूटी ऑफ वुमन लॉन्ग डेड, हियर वुमन लॉन्ग डेड मीन जो वुमन हु डाइड लॉन्ग एगो।
जो वुमन काफ़ी टाइम पहले इस दुनिया से जा चुकी हैं, जो ग्रेटेस्ट वुमन थी, जिनकी ब्यूटी फेमस थी दुनिया में, जो अब दुनिया से जा चुकी हैं, जो इंडिया की ब्यूटीफुल वुमेन्स थी, उनके सॉन्ग्स उनको डेडिकेटेड हैं। वो उनके लिए गाना गाते हुए चले जाते हैं। द स्वॉर्ड ऑफ ऑल बेटल्स, द क्राउन ऑफ ऑल किंग्स, एंड हैप्पी एंड सिंपल एंड सोरफुल थिंग्स। और उनके सॉन्ग्स उनको डेडिकेटेड हैं। द स्वॉर्ड ऑफ ऑल बेटल्स, जो कि ओल्ड बेटल्स मीन्स लड़ाइयाँ, जो कि पहले ज़माने में लड़ाइयाँ होती थी स्वॉर्ड्स, तलवारों से। द क्राउन ऑफ ओल्ड किंग्स, और डेडिकेटेड है उस क्राउन को जो ओल्ड किंग्स, पहले ज़माने में जो किंग्स होते थे, जो ताज पहनते थे, क्राउन मीनिंग हियर ताज, उनके सॉन्ग्स उनको डेडिकेटेड हैं। उनके जो सॉन्ग्स हैं वो सब पुराने सॉन्ग्स हैं और वो सब इन्हीं लोगों को डेडिकेटेड हैं। एंड हैप्पी एंड सिंपल एंड सोरफुल थिंग्स, और वो अपने सॉन्ग्स में हैप्पी सॉन्ग्स भी, हैप्पी एंड सोरफुल एंड हैप्पी सिंपल एंड सोरफुल थिंग्स, और उनके सॉन्ग्स जो हैं वो हैप्पी भी हैं, सिंपल भी हैं, और उनके सॉन्ग्स में सोरफुल थिंग्स भी हैं। मतलब वो लोगों को खुश करते हैं, सिंपल सॉन्ग्स भी यूज़ करते हैं, और उनके सॉन्ग्स सोरफुल भी होते हैं। नाउ द थर्ड स्टैंजा इज़ What hope shall we gather, what dreams shall we sow? Where the wind calls, our wandering footsteps we go. No love bids us tarry, no joy bids us wait. The voice of the wind is the voice of our fate. What hope shall we gather? Here the wandering singers saying, What hope shall we gather? We have no hope. हमें कोई होप नहीं है, हमें कोई उम्मीद नहीं है किसी से। What dreams shall we sow? ना ही हमारा कोई ड्रीम है कि हम, जैसे एक पौधा होता है, प्लांट होता है, प्लांट को सैपलिंग किया जाए तो वो बड़ा होगा। ना ही हमारा कोई ऐसा ड्रीम है जिसको हम बना सकें। हमारा तो ड्रीम है बस वेयर द विंड कॉल्स आर वंडरिंग फुटस्टेप्स वी गो। बस हमारा यही काम है कि जहाँ जहाँ हम हवा चलती जाएगी, जहाँ जहाँ हवा हमें कॉल करती जाएगी, हमारे फुट स्टेप्स उधर गाते हुए जाते चले जाएंगे। बाकी हमें इस दुनिया से कोई उम्मीद नहीं है, ना ही हमारा कोई ड्रीम है। No love bids us tarry, no joy bids us wait. Bids us tarry means ask us to stay. कोई भी ऐसा प्यार नहीं है जो हमें यहाँ स्टे ठहरने के लिए बोलता हो, हम नहीं ठहरते। नो जॉय बिट्स अस वेट, कोई भी खुशी हमारा वेट नहीं कर रही होती है जिसके लिए हम एक जगह जाकर रुकें। द वॉइस ऑफ द विंड इज़ द वॉइस ऑफ आवर फेट। मीन द वॉइस ऑफ द विंड, जो हवा की आवाज़ है वही हमारा फेट है। जहाँ जहाँ हवा हमें बुलाती जाएगी वहाँ वहाँ हम गाते हुए पहुँचते जाएंगे। So students, this was the beautiful poem Wandering Singers by Sarojini Naidu. I hope you have understood this explanation. Okay, thank you.